अरे ये बाल्टी कौन डाल दिया? तेरी इतनी हिम्मत कि हम दोनों को परेशान किया, आज तो तेरी खैर नहीं। अरे भाई 2 मिनट के लिए मेरा टायर पकड़ोगे? हाँ पकड़ लूंगा भाई, मैं बस 2 मिनट में वापस आता हूँ। अच्छा ठीक है। नो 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 नो। रुक जा बेटा, आज तो तेरी खैर नहीं। अरे ये चिल्ला कौन रहा है? तेरी इतनी हिम्मत कि हम दोनों को परेशान किया, आज तो तेरी खैर नहीं। अरे लेकिन मैंने क्या कर दिया है जो मुझे मार रहे हो?